সীমান্তে কড়া নজরদারি বাংলাদেশে ফেরত যাওয়া মানুষের সংখ্যা হঠাৎ বেড়েছে জানালো বিএসএফ এসআইআর এর আবহে ভারত থেকে বাংলাদেশে ফেরত যাওয়া বাংলাদেশি নাগরিকদের সংখ্যা চোখে পড়ার মতো বেড়েছে গত বছর যেখানে সংখ্যা ছিল মাত্র পঁয়তাল্লিশ সেখানে চলতি বছরের শেষ তিন মাসেই তা লাফিয়ে বেড়ে দাঁড়িয়েছে একশো ছিয়াশিতে বৃহস্পতিবার শিলিগুড়ি সংলগ্ন কদমতলায় বিএসএফ এর উত্তরবঙ্গ ফ্রন্টিয়ার হেডকোয়ার্টারে আয়োজিত সাংবাদিক বৈঠকে এই তথ্য দেন বিএসএফ এর উত্তরবঙ্গের আইজি মুকেশ ত্যাগি বিএসএফ এর একষট্টিতম প্রতিষ্ঠা দিবস উপলক্ষে সীমান্ত নিরাপত্তা সংক্রান্ত বিভিন্ন দিক তুলে ধরতেই এই বৈঠকের আয়োজন করা হয়েছিল আইজি মুকেশ তাগি জানান অনুপ্রবেশ ও পাচার দমনে ইন্দো বাংলাদেশ সীমান্তে নিরাপত্তা আরো মজবুত করা হয়েছে বিএসএফ সূত্রের খবর পুরনো ফেন্সিং তুলে আধুনিক নিউ ডিজাইন ফেন্সিং বসানোর কাজ শুরু হয়েছে বিএসএফের অধীনে থাকা নশো কিলোমিটার সীমান্তের মধ্যে প্রায় দুশো পঞ্চাশ কিলোমিটারের নতুন ফেন্সিং বসানো হচ্ছে পুরনো আট ফুট কাটা তার সহজে কাটা বা টপকানো যেত কিন্তু বারো ফুট উচ্চতার এই নতুন ফেন্সিং ভাঙা বা পার হওয়া অত্যন্ত কঠিন এছাড়াও সীমান্ত জুড়ে নজরদারিতে যুক্ত হয়েছে উন্নত প্রযুক্তি। নাইট ভিশন ডিভাইস বুলেট ক্যামেরা ড্রোন নজরদারি এবং অটোমেটিক নাম্বার প্লেট রিডার সীমান্তে ধরা পড়া অনুপ্রবেশকারী বা পাচারকারীদের সমস্ত তথ্য সংগ্রহ ও সংরক্ষণের জন্য শুরু হয়েছে ফিঙ্গারপ্রিন্ট আইডেন্টিফিকেশন ব্যাংকিং ব্যবস্থা

जैसे ये लोग जो बांग्लादेशी नागरिक हैं जो पहले कभी आके सेटल हुए होंगे इंडिया में या पहले आए होंगे इलीगली आए होंगे ये लोग हैं हरियाणा के भी हम देख रहे हैं हम इसको राजस्थान के भी देख रहे हैं हम इनको गुजरात का भी देख रहे हैं हम इनको कुछ दिल्ली का भी देख रहे हैं तो ये और बहुत कम संख्या में मध्य प्रदेश और यूपी से भी हैं इन राज्यों से ये लोग आए हैं क्योंकि हमको एनालिसिस ये एक अच्छा जीवन के लिए शायद यहाँ आए होंगे किसी वक्त के अंदर और अब ये वापस स्वेच्छा से जाना चाहते हैं। सर आगे, आगे, मैं, सर मैडम के सवाल एक आ, मेरा प्रश्न है शायद आपने अभी तक बोला एस आई आर के कारण कितने लोग घुसपेटिया अभी तक जमा हुआ वापस जाने के लिए ऐसा कि कितने संख्या है आपके आ, मेरे पास ऐसा कोई तो नहीं है कि एस की वजह से गए हैं लेकिन जैसा मैंने बताया कि एस की कार्रवाई तो अभी कुछ समय से शुरू हुई है कुछ हफ्तों से शुरू हुई है लेकिन ये जो ट्रेंड है ये ट्रेंड पिछले छह महीने पांच या छह महीने का समय हो गया इससे पहले हाँ बिफोर एस आई आर भी जाते, जाते रहे और अभी एस चल रहा है उसमें भी जाते रहे एस होने के बाद में इनका नॉर्मली नंबर बढ़ा है मैं ऐसा नहीं कहना चाहूंगा लेकिन हाँ इनका ये इनकी एक, एक नंबर पहले से पिछले वर्षो से ज्यादा है ये ये कितना बड़ा है हो है, ए, बड़ा है। मैंने आपको बताया ना की पिछली बार केवल इसमें सैतालीस लोग थे हमारे फ्रंटियर में और इस बार एक सौ छियासी है हमारे इस साल में अब तक तो इसका प्रोपोर्शनलिटी आप, आप लगा देंगे आउट गोइंग हाँ कुछ इनकमिंग भी है जिनको हमने तो पकड़ा है मेरा ये कहना है कि ये मैं अपने उत्तर बंगाल फ्रंटियर की बात दूसरे फ्रंटियर्स भी हैं जैसे वेस्ट बंगाल का अगर हम बॉर्डर देखें तो वो गुवाहाटी फ्रंटियर भी हमारा देखता है और साउथ बंगाल फ्रंटियर भी देखता है